महिंद्रा अर्थमास्टर बैको लोडर का बकेट बड़ा होने के कारण ट्रकों को और दूसरी ट्राली वगैरह जो भी गाड़ियाँ हुई लोडर की उसको जल्दी भर देता है ये, और उसके कारण ईंधन की काफ़ी बचत होती है। मेरा नाम ओंकार सिंह है। यह इटारसी में MES में कंस्ट्रक्शन वर्क है मेरा 10 एंटरप्राइज के नाम से। और मेरे पास महिंद्रा अर्थमास्टर बैको लोडर VX मॉडल, जिसकी कैपेसिटी अन्य गाड़ियों की अपेक्षा ज़्यादा है वर्किंग की। इसका बकेट भी बड़ा है, लोडर भी बड़ा है। इस गाड़ी की सबसे बड़ी एक विशेषता है जिसमें ईंधन की इसमें बचत होती है। इस अर्थमास्टर की एक विशेषता और है कि इसमें मेंटेनेंस निल है। डेली 18 से 20 घंटे गाड़ी चलती है और खड़ी नहीं होती है। इसमें ड्राइवर भी मतलब 18 से लेकर 20 घंटे तक गाड़ी चलाता है। ओवरऑल से ये गाड़ी सबसे अच्छी है, और आगे से मेरे दोस्तों को रिलेशन में जिसको भी कहूँगा तो इसी गाड़ी की महिंद्रा अर्थमास्टर गाड़ी लेने के लिए ही सलाह दूँगा।